माइन जल रहा है और तुम मजे ले रहे हो। इतना ऑयल डाल दिया कि मैं सोना बन गया। हीट कंट्रोल करो वरना मैं काला हो जाऊंगा। कुकिंग है या टॉर्चर सेशन? मुझे क्यों ब्लेम कर रहे हो? तुमने फ्लेम हाई रखी है, मैं सिर्फ रिएक्ट कर रहा हूँ हीट से। मैं तो बस एनर्जी देता हूँ, तुम लोग ही मुझे फुल कर देते हो, फिर कहते हो ज्यादा गर्म हो गया। ब्लेम गेम बंद करो, सेटिंग सही रखो। बस करो दोनों, मैं बीच में फंस गया हूँ। एक जल रहा है, दूसरा उबल रहा है। ड्रामा देख रहा हूँ चुपचाप। थोड़ा समय आ जाता तो टेस्ट भी बैलेंस होता, लेकिन नहीं, सबको बस हीट का शौक है। फिर कहते हो खाना बंद क्यों है।